ये पोर्शन नीचे रहता है बैरिंग के ऊपर, ये थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ है। ये सील है। थोड़ा टाइट है, मैं थोड़ा इसको लूज कर लेता हूँ। ये नट थोड़े बड़े हैं, इससे पीछे वाले पीछे लगे हैं, आगे वाले आगे। ये थोड़ा ध्यान रखना जरूरी है। बहुत सी बार खोलने में बहुत प्रॉब्लम आती है, आप इसे फिट करने में तो आप समझ सकते हो क्या हो सकता है। यहाँ फिटिंग इसकी इतनी तकड़ी होती है, एक्यूरेट। कैमरे से ज़रा सी गलत चोट मार दी ना तो ये अंदर फंस जाते हैं, उनके सारे पार्ट्स अंदर। ये डायरेक्शन चेंज करने के लिए है, ये स्लॉट है, इसमें भी ये स्लॉट है। ये इसकी पैकिंग कह सकते हो, गैस किट कह सकते हो। इतना क्रैक है, खराब सा हो रखा है। फिर ये जो पोर्शन है ना, ये बहुत ही ध्यान से इसे बाहर निकालना पड़ेगा, इसको और इस अंदर वाले को। इसे आप ये देख रहे हैं, ये जो पोर्शन है ना, ये वाला यहाँ नहीं, यहाँ तक नहीं, सिर्फ यहाँ तक। इसको उल्टा करके ऐसे किसी लकड़ी पे मारना चाहिए, तो इससे ये ख़राब ना हो, जैसे कि इस एंगल से।
सॉरी, ये निकल गया। हवा यहाँ से एंट्री लेती है और फिर यहाँ आती है। इससे हम इस तरफ सेट करेंगे तो इस हॉल से आएगी, और इस तरफ सेट करेंगे तो इस हॉल से आएगी। यहाँ पर गैस किट लगता है, वहाँ से आके यहाँ पर आएगी, इस हॉल से होती हुई और इसके अंदर जाएगी, इस हॉल के अंदर जाएगी और इस कट के अंदर जाएगी। ये कट है ना, यहाँ से हवा ऐसे घूमेगी, ऐसे घूमेगी, और इस हॉल के अंदर से होके नीचे से भी ऐसा ही कट है, मतलब नीचे से और ऊपर से दोनों तरफ से हवा इस तरफ से आएगी। फिर ये हॉल दिख रहा है ना, इससे वापस हो जाएगी, और नीचे जो हॉल दिख रहा है ना ये वाला, यहाँ से हवा रिटर्न होके नीचे वाले हिस्से से बाहर निकल जाएगी। ऐसे आके ये सर्किल पूरा करती है आपका, और ये पावर काम में लेते हैं। ये तो मैंने सिर्फ खोलने का तरीका बताया है, तो सावधानी से आप खोलिए, एक एक पार्ट पर चेक करिए, और अभी दोबारा स्पीड करेंगे तब भी आपको वीडियो बना के बताएंगे।